fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह का नाम लेकर अंदर डालेंगे। माशाल्लाह बोल रहे हैं तो कमेंट के सामने आ रहा होगा। माशाल्लाह बोल रहे हैं अच्छे भाई के बच्चे आ रहे हैं अंदर। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, तो क्या हाल है। तो आज आप लोग मेरे हाथ में फटकी देख रहे होंगे तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं मार्केट में कुछ चीज लेने आ रहा हूँ या भी कुछ सेल करने आ रहा हूँ। मेरा ऐसा कुछ नहीं है। आज मैं जो ब्रीडर तेल लगाने जा रहा हूँ ना, तो मेरे होम ब्रीड है, मैं अपने पास से अपने तेल लगाने वाला हूँ। क्योंकि बाकी जो सेल करेंगे, मैंने आपको सेल का बताया था बीच में। सबसे पहले बात करते हैं तेल की। जो मैंने भी बीच में थोड़े थोड़े सेल के लगाए थे, तो यार बहुत जल्दी मेरे पास ये क्वांटिटी दिखती नहीं है, बहुत जल्दी सेल होती है। मैंने आपको पहले बताया था। तो ये जिस वजह मेरे पास क्वांटिटी अच्छी खासी बड़ी होगी ना, तो इंशाल्लाह सबको मिलेगा। आपको ऑर्डर की क्वालिटी अच्छी होती है, उसका साइज, उसके डाइट, उसकी खिलाई पिलाई में किस तरह से करता है आपको पता। मेरी हर वीडियो के अंदर पहले से लेकर एंड तक हर चीज के अंदर आपको पहले मैं सॉफ्ट फूड बहुत सी चीजों का बहुत सारा ख्याल रखता हूँ, ताकि बस मेरा सेफ रहे। तो इसी तरह जल्दी सेल हो जाते मेरे, अच्छे रेटों के भी होते हैं माशाल्लाह। तो मैं नुकसान में नहीं बेचता, अच्छी चीज तो बेचता हूँ, चीज एक नंबर बेचता हूँ और अच्छी क्वालिटी बेचता हूँ, ताकि कस्टमर खराब ना हो। तो मार्केट की तरह काम नहीं करता, वहां से माल उठाए यहाँ पे सेल करा। तो वो ठीक है, अभी मैं खैर ये बात में करूंगा जब सेल की। तो फिलहाल अभी मारते हैं बच्चे अलग। तो ये रहे माशाल्लाह मेरे पास पटकी करने डालेंगे। उसके अंदर फोन भी है और अल्बाइनो भी है, और ये जावा है, इनके पट्टे हैं वाइट वाले के। और ये पट्टे पूरे तैयार है, रेडी हो गए बिल्कुल ना, 4-4 महीने के माशाल्लाह के सारे। तो फिलहाल ये सेल करेंगे, अब इनको मैं तैयार कर रहा हूँ इंशाल्लाह। ये सारे स्प्रेड भी है इनमें से, बाकी इनको मारते अलग, इनको डालते पटकी के अंदर। थोड़ी सी वीडियो शॉर्ट करेंगे और मजा आने वाले वीडियो के अंदर आ जाओ। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile. तो भाई माशाल्लाह माशाल्लाह से आज आपके भाई के बच्चे, सारे बच्चे आज मैं इनको अपने हाथ से, इनको मेहनत से आपके भाई इनको पाल पोस के बड़ा करके आज इनको पेरेंट्स बना रहा आपका भाई। इनको सबको तैयार करेगा सामने वाली कॉलोनी में। दिखाओ जरा कैमरा करके, ये सामने वाली कॉलोनी थी, इसके अंदर डालेगा, इसके अंदर रखेगा फट्टे प्योर 4 से 4.5 महीने के। अब इनको करता आपका भाई बड़ा, इनको अपने हाथ के बच्चे हैं सारे। तो मैंने सोचा इनको अभी रोक लेता हूँ, इनको इंशाल्लाह ब्रीड के लिए तैयार कर दें, फिर इनके बच्चे मैं आपको बेचूंगा, ठीक है। तो इनके बच्चे फिर मैं आपको सेल करूंगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं, आ जाओ इनसे अंदर डाल दें। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह का नाम लेकर अंदर डालेंगे। माशाल्लाह बोल रहे हैं तो कमेंट के सामने आ रहा होगा। माशाल्लाह बोल रहे हैं अच्छे भाई के बच्चे आ रहे हैं अंदर।
तो भाई माशाल्लाह, तो ये सारे के सारे खुश हो गए। देख रहे हो, नई जगह पर है ना, बहुत ज्यादा खुश हो गए। थोड़ा सा ये डर रहे हैं, बाकी सेट होंगे, 1 घंटे भी नहीं लगेगा हमको, तो सारे सेट होंगे। लेकिन नई नई जगह पर इन्होंने कदम रखा ना, तो यही है डर है। इंशाल्लाह बस यही है, इनको तैयार करते हैं हम अच्छी तरह से। इनके बैग में टॉप पूरे पूरा आउट क्लास इनको इस तरीके से तैयार करके माशाल्लाह से इनके किंग साइज बनाऊंगा इस बार आपका पास किंग साइज लेकर आएगा इनके। तो इस बार मेहनत करके अंदर लग के किंग साइज बना दें। तो ठीक है मेरे व्यूअर्स, तो यही थी आज की वीडियो। मैंने बोला थोड़ा सा आपको दिखाऊं कि आज आपके भाई अलग करने जा रहे हैं, इनको आज पेरेंट्स बनाने आ रहे हैं, माँ बाप। तो मैंने बोला आज इनको अलग करने आ रहा हूँ, तो इनको अभी कॉलेज में छोड़ दिया। अभी मेरे पास फिलहाल जो नीड है वो है गोल्डन जावा की। आप लोग ने देखा होगा जब मैंने पिछली वीडियो बनाई थी गोल्डन जावा की। इंशाल्लाह इसी पर काम करना है, वर्क पे काम करना है आपको। जिसको भी अगर मेरे पास, और अगर देखो जिसको भी मेरे पास अगर ऑर्डर देना होता है ना, तो यार ऑर्डर दो। तो ये है, मैं पहले से आपको ऑर्डर बुक करके रख लूंगा। जो जैसे कि एग होते हैं, अंडे होते हैं, जैसे कि ना, ये तो दिखाता हूँ ऑर्डर किस तरह से लिया आता है। ये देखो, अब ये रहा, ये किसी ने मेरे को पैसे दे दिए। अब मैंने उसके जो एग है वो अलग रख दिया। तो जितनी भी रेयर म्यूटेशन होती है, जितनी भी एक्सपेंसिव, जैसे कि पेस्टल हो गया, जैसे कि पेस्टल हो गया और गोल्डन जावा हो गया, तो इसी तरह उनके ऑर्डर लगते ही यही है। पहले अंडे जैसे आते हैं ना जावा के, फिर उस पर रेयर म्यूटेशन होती है, जो कि लाखों से ऊपर के बर्ड्स होते हैं, तो उनकी बुकिंग होती यही है रिटर्निंग के। बस बर्ड पे बस उसके ऐड है, बस ज्यादा नहीं। सिर्फ यही पार्टी का बता है जिस पार्टी से आपने लिया है, और जो अच्छे फार्म वाला है, जो बंदा ऊपर हाई पे काम कर रहा है, अब उसको खाली मैसेज भी कर दो कि भाई मेरे पास ये आएगा, इसका है। वो बोलेगा भाई बुकिंग पहले, वो आपको पहले से एडवांस दे देगा इनके। और काम बहुत अच्छा होता है यार रेयर म्यूटेशन में। आपको ये बोले, आप कोशिश करो रेयर म्यूटेशन जाओ, जाओगे और एक्सपेंसिव से, और मतलब अल्बाइन होगा, इसमें भी आप रेयर म्यूटेशन जाओ, इंशाल्लाह बहुत फर्क पड़ेगा, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपको इस चीज का। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे इसी वीडियो में। नेक्स्ट टाइम मैंने आपको थोड़ा बहुत गाइड किया, और अच्छा लगता है जो आपको मैं थोड़ा सा गाइड करूँ, और मजा आता है। आप लोग मुझसे कमेंट में पूछते हैं, और व्हाट्सएप नंबर मेरा अक्सर, मेरे पास जितने सब्सक्राइबर तकरीबन 650 मेरे पास जो है। तो अच्छा, मेरे पास सबसे मजे की बात, मेरे पास अभी तकरीबन 120 150 के करीब मेरे पास नंबर हो गए व्हाट्सएप, जो कि मेरे पास यूट्यूब से है। तो इसलिए अभी अच्छा लगता है कि आप लोग पूछते व्हाट्सएप पे, मेरे से कोई कॉल करते, किसी का मसला चल रहा था, किसी को मेडिसिन चाहिए होती है, और बहुत सारी चीजें होती है कि बस खुल जाए, मसला आ गया है। तो इसी तरह बस मैं जितनी कोई चीज होती गाइड कर दे रहा हूँ। बाकी ये यार, जिसको जवाब नहीं मिला व्हाट्सएप पे, जो मैं आपको वीडियो में बता रहा हूं, मेरे को टाइम नहीं मिलता व्हाट्सएप ऑन करने का। तो ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जरा गल्ला।